exercise 1.2, question number 6. Find the probability of getting R in the first place and M in the last place when all the letters of the word are arranged in all possible ways. Means, which is the word? Random. R should be in the first place and M should be at the last place. So, the random letter is having, random word is having 6 letters. So, N equals to 6 permutation. Whenever it is said about the words, that means we have to do the permutation. 6 permute means 6 into 5 into 4 into 3 into 2 into 1. This already we have studied in 11th standard. Now give the name first. A equals to event that getting R in the first place and M in the last place. So 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 places. Why? Because the random word is having only 6 letters. R will be in the first place and M will be in the last place. Means iska place bhi fix hai, iska place bhi fix hai. Ye dono ka place kabhi bhi change nahi hoga. That means R ke liye hum kya likhenge? 1P1. एम के लिए भी क्या लिखेंगे हम 1P1. बट ये बाकी चारों का तो प्लेस कब में कहीं पे भी चेंज हो सकता है, ऐसा तो हमें बोला नहीं कि चार के चार लेटर्स जो भी है बचे हुए वो एक ही जगह पर रहेंगे. इट कैन बी इन थर्ड प्लेस, फोर्थ प्लेस, सेकंड प्लेस या अदरवाइज फिफ्थ प्लेस. तो व्हाट वी हैव टू राइट? 4P4. जिसका हमें फिक्स दिया रहता है हमें उसी का लिखना रहता है, बाकी जो बचा डायरेक्टली वी कैन राइट. आर इज इन द फर्स्ट प्लेस, दैट मीन्स इट इज ऑक्यूपाइंग ओनली वन स्पेस, सो 1P1. M is occupying only the last place, that means 1P1. How many letters are remaining? 4, that means 4P4. So 1P1 means 1 permute. 4P4 means 4 permute. 1P1 means 1 permute. So 1, 1, 1, 1. 4 permute means 4 into 3 into 2 into 1. Whenever it is given any number, from that number till 1, we have to move and we have to multiply all the numbers. It is 24. So probability A equals to M upon N, that is 24 upon 720. Have the reduction 1 upon 30. Find the probability of getting vowels in the first, third, and sixth place. Okay. What we have to find? Probability of getting vowels in the first, third, and sixth place. When all the letters of the word orange are arranged in all possible ways. Now the word is orange. Okay. It is again having 6 letters. But हमें बोला क्या है कि जो vowels होता है वो first place, third place and sixth place पे होना चाहिए. तो इसमें vowels कितने हैं? 3. That is O, A, E. They are having 3 vowels. And it should be having the place first, third and sixth. That means first, third and sixth. ठीक है. ओ यहाँ पे भी रह सकता है, ए भी रह सकता है या तो ई भी रह सकता है. यहाँ पे भी ओ रह सकता है, ए रह सकता है या तो ई भी. यहाँ पे भी ओ, ए और ई. ऐसा पर्टिकुलर प्लेस ने बोला है कि ओ फर्स्ट प्लेस भी होना चाहिए, ए थर्ड प्लेस भी होना चाहिए. ओके. थ्री वॉवल्स है. थ्री वॉवल्स के लिए कितना प्लेस बोला है? 3 प्लेस. दैट मीन्स 3 वॉवल्स, 3 प्लेस, 3P3. एंड द रिमेनिंग लेटर्स, ऑरेंज में भी 6 लेटर्स होते हैं तो 3 वॉवल्स है तो बचे कितने? 3 लेटर्स. बाकी 3 कहीं पे भी रह सकते. 3P3, दैट इज 3 परमिट इंटू 3 परमिट. 3 परमिट मीन्स 3 इंटू 2 इंटू 1, 3 इंटू 2 इंटू 1, दैट मीन्स 6 इंटू 6, दैट इज 36. प्रोबेबिलिटी ए इक्वल्स टू एम अपॉन एन, 36 अपॉन 720, 1 अपॉन 20. 5 मेंबर्स ऑफ अ फैमिली, हस्बैंड, वाइफ एंड 3 चिल्ड्रन आर रैंडमली अरेंज इन अ रो फॉर अ फैमिली फोटोग्राफ. Find the probability that the husband and wife are seated next to each other. Okay, there is a family which is including 5 members having husband, wife and 3 children. In the question it is said ki husband and wife ek dusre ke baju mein hi baithenge kabhi bhi. Okay, so how many? N equals to 5. N equals to 5 permute. So 5 into 4 into 3 into 2 into 1, that is 120 ways. Give the name A, B, C, D, whatever you want. Now husband and wife, दो लोग हमेशा साथ में बैठेंगे आजू बाजू में, तो कितने सीट्स ऑक्यूपाई होंगे? 2. दैट मीन्स 2 पर्सन, 2 सीट्स. बचे कितने? 4, है ना. लेट्स सी अगेन. इसमें क्या बोला है?
फाइव मेंबर्स है बट हस्बैंड एंड वाइफ नेक्स्ट टू ईच अदर मीन्स साथ में ही बैठेंगे. साथ में बैठेंगे मीन्स दे विल ऑक्यूपाई ओनली वन सीट. कभी भी साथ में बैठते तो कितने साथ में बैठे हैं उनका साथ में लिखना है 2P2. अगर ऐसा बोला होता कि तीनों बच्चे साथ में बैठे तो हम क्या लिखते हैं 3P3. ओके हाउ मेनी आर सिटिंग टुगेदर दैट वी हैव टू राइट फर्स्ट. हस्बैंड एंड वाइफ आर सिटिंग टुगेदर दैट मीन्स 2P2. अभी कितने सीट्स हुए ये एक सीट पे बैठे 1, 2, 3, 4 दैट मीन्स 4P4. 2 permit into 4 permit 2 into 24, 48 प्रोबेबिलिटी इक्वल्स टू एम अपॉन एन इक्वल्स टू 48/120. अगेन जितने साथ में बैठे रहते हैं नेक्स्ट टू ईच अदर मीन्स साथ में बैठना. हस्बैंड एंड वाइफ साथ में बैठे दैट मीन्स दे आर ऑक्यूपाइंग ओनली वन सीट. दे आर ऑक्यूपाइंग ओनली वन सीट मीन्स दो लोग साथ में बैठे. नाउ कितने टोटल सीट्स हुए दिस इज 1, 2, 3 and 4 4P. Seven speakers A B C D E F G are invited in a program to deliver speech in a random order. Find the probability that the speaker B delivers speech immediately after speaker A. ठीक है means immediately after. So how many speakers we are having 7. So n equals to 7 permit. Whenever it is said arrange one after the another that means we have to do the permutation. So 7 permit means 7 into 6 into 5 into 4 into 3 into 2 into 1 that is 504 ways. That is 504 ways. Now ए के बाद ही हमेशा बोलेंगे. कोई भी अगर एक स्पीच देता है तो एक के बाद ही एक देते हैं ना. सब साथ में तो देते नहीं हैं. इसलिए what will be our outcomes 1P1. क्यों? क्योंकि एक ही साथ में एक ही लोग स्पीच दे सकते. सब साथ में नहीं दे सकते. बचेंगे कितने 6P6. So 6 permit into 1 permit that is 720. So probability A equals to M upon N that is 720/5040 which is equals to 1/7. Next. 8 workers are employed in a factory and 3 of them are excellent in efficiency. Means total how many workers are there? 8 workers. Out of 8, 3 are of excellent. Whereas, rest of them are moderate in efficiency. Rest of them means 5. Moderate. Rest of them means 5. 2 workers are randomly selected from these 8 workers. Abhi 8 mein se humko select kitna karna hai? How many we have to select out of 8? That is 2. Out of 8 workers, 3 are of excellent efficiency, 5 are of moderate efficiency, but 8 में से हमको select कितना करना है? सिर्फ 2 workers. Now see, what is the question asked? Find the probability that both the workers have excellent efficiency. Means, दोनों workers जो select कर रहे हैं हम लोग 8 में से, दोनों workers किसके होने चाहिए? Excellent efficiency. Means, excellent efficiency के 3 थे, 3 में से हम पूरे 2 के 2 को select कर देंगे. That is, एम इक्वल्स टू C3 C2. क्यों? क्योंकि जो भी 2 सिलेक्ट हो रहे हो किस में से हो रहे हैं? एक्सीलेंट में से. तो एक्सीलेंट के कितने हैं हमारे पास? 3. तो 3 C2. एंड मॉडरेट में से एक भी सिलेक्ट नहीं हो रहे सो 5 C0. तो 3 C2 मीन्स हाउ टू फाइंड द सम ऑफ सी इफ इट इज गिवन 3 C2. ओके दिस आई वी हैव ऑलरेडी लर्न इन 11th स्टैंडर्ड. 3 into 2 जितने बार बोला है उस नंबर को उतने बार बैक लेके जाना. अपॉन 2 into 1 नीचे जो रहेगा पूरा 1 तक जाएगा. 2 कैंसल. व्हाट इज द आंसर? 3. तो प्रोबेबिलिटी इक्वल्स टू एम अपॉन एन दैट इज 3/20. ओके नाउ हाउ टू फाइंड एन. हाउ टू फाइंड एन व्हेनेवर इट इज सेट टू सिलेक्ट. व्हेनेवर इट इज सेट टू सिलेक्ट एट दैट टाइम हाउ टू फाइंड एन. जितना टोटल होता है हाउ मेनी टोटल एम्प्लॉयज वर देयर वर्कर्स दैट इज 8. उसमें से सिलेक्ट कितना करना है? जस्ट 2. तो 8C2. तो 8 into 7/2 into 1 विच इज इक्वल्स टू 28. सिलेक्टेड बोला है ऑलवेज वी हैव टू यूज कॉम्बिनेशन दैट इज सी. व्हेनेवर इट इज सेड कितना दिया है इतने में से सिलेक्ट करना है ऑलवेज वी हैव टू यूज द कॉम्बिनेशन दैट इज सी.
नेक्स्ट क्वेश्चन, बोथ द वर्कर्स हैव मॉडरेट एफिशिएंसी, दोनों जो सिलेक्ट हुए वो किसके हैं, मॉडरेट के, दैट मीन्स मॉडरेट के कितने वर्कर्स थे, 5. सो व्हाट विल बी आवर आउटकम्स, एम इक्वल्स टू 5C2, एंड एक्सीलेंट में से एक भी सिलेक्ट नहीं हुआ है, दैट्स वाई 3C0. 5C2 मीन्स जस्ट डू द कैलकुलेशन, 5 × 4 / 2 × 1. 2 × 1 = 5, 2 = 10. 3C0, whenever it comes 0, the value becomes 1. So 10 × 1 = 10. So probability B equals to M upon N, that is 10/28, 5/40. Third one, one worker is excellent, one worker is moderate. Means out from excellent, from moderate, both workers, one is being selected. So excellent ka 3 tha, 3C1, moderate ka 5 tha, 5C1. So whatever name you want to give, just give it. M equals to 3C1, 5C1. That means 3 × 5 = 15. So probability C equals to 15/28. Next, two cards are drawn from a well shuffled pack of 52 cards. Everyone knows in a bundle of cards there are 52 cards. Find the probability that both the cards are of different colors. Both the cards are face cards. One of the two cards is a king card. Now out of 52 cards, how many cards you have to select? 2 cards. So again, I have said, कभी भी select करना बोला गया, कभी भी select करने बोलेंगे तो क्या होगा हमारा, n equals to 52C2, total C, whatever is to be selected. 52 × 51/2 × 1, n equals to 1326. Now first question is, both the cards are of different color. Both the cards are of different color means, दोनों कलर के कार्ड से, तो हमारे पास 52 कार्ड्स में से कितने कलर के कार्ड होते हैं, ओनली 2 कलर्स, रेड कलर एंड ब्लैक कलर. सो रेड कलर के कार्ड्स अगेन 26 होते हैं, ब्लैक कलर के कार्ड्स अगेन 26 होते हैं. दोनों में से हमको एक एक सिलेक्ट करना, दैट मीन्स C1 × C1. सो 26 × 26 = 676. सो M/N = 676/1326 = 26/51. नेक्स्ट, बोथ द कार्ड्स आर ऑफ फेस कार्ड. फेस कार्ड मीन्स जिसके ऊपर फेस बना होता है. ऐसे कितने कार्ड्स होते हैं, J, Q, K. ओके, फेस कार्ड्स कितने वाले होते हैं, एक J वाले होते हैं, एक Q वाले होते हैं, एक K वाले होते हैं. 4 types के कार्ड्स होते हैं, तो 4 types के में तीनों कार्ड होते हैं, दैट मीन्स 4 × 3 = 12. हाउ मेनी आउटकम्स, दैट इज 12. हाउ मेनी आउटकम्स, 12. अभी 12 में से कितना सिलेक्ट होना है, ओनली 2 cards. 12 कार्ड में से कितना सिलेक्ट होना है, ओनली 2 cards. सो 12C2. सो प्रोबेबिलिटी बी इक्वल्स टू एम अपॉन एन, दैट इज 66/1326. हाउ द रिडक्शन, यू विल गेट द आंसर. वन ऑफ द 2 cards इज अ किंग कार्ड. ओके, जो 2 कार्ड हम सिलेक्ट करें उसमें से एक कार्ड किसका होना चाहिए, किंग. अभी 4 types के कार्ड होते हैं, 4 types में कितने टाइप्स के किंग होते हैं, कार्ड के कितने, मीन्स किंग के कितने कार्ड होते हैं, 4. दैट मीन्स 4 किंग के कार्ड में से एक ही किंग के कार्ड सिलेक्ट हो, तो बचे कितने कार्ड, 52 कार्ड्स होते हैं, उसमें से 4 कार्ड किसके हो गए, किंग के, तो बचे कितने, 48. सो एक कार्ड किंग में से सिलेक्ट होगा, तो बाकी का एक कार्ड किस में से सिलेक्ट होगा, आउट ऑफ 48. सो 4C1 × 48C1, 4 × 48, दैट इज 192. Probability C equals to M upon N, that is 192/1326, which is equals to 32/221. Thank you.